गेमिंग कम्युनिटी के 3 ऐसे लेजेंड जिन्हें लोग आज शायद ही जानते होंगे। नंबर 3 पर आते हैं एसके सबीर, जिनका एक समय में तो इतना ज्यादा क्रेज था कि इनके नाम पर गाना तक बना था, लेकिन अभी के समय में जिन्हें कोई शायद ही जानता होगा या जानना चाहता होगा। नंबर 2 पर आते हैं विलन गेमिंग, जिन्हें तो शॉटगन किंग कहा जाता था एक समय में, और पहले भी इसी बंदे को तो देख करके बहुत से लोग शॉटगन चलाना सीखे थे, लेकिन अफसोस है कि आज हर कोई सीख गया तो इन्हें तो सब कुछ भूल ही गया। नंबर 1 पर तो बहुत सारे ऐसे लेजेंड्स आते हैं जिनका नेम तुम लोग कमेंट में बताना।